हे गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास आहूजा का UBA 500P एम्पलीफायर आया है। ये देख सकते हो गाइस, आहूजा का है। ओरिजिनल आहूजा का जो एम्पली आता है वही है ये। इसमें गाइस प्रॉब्लम ये है कि पावर आ रहा है अंदर कंप्लीट, पर साउंड नहीं आ रहा है। साउंड का प्रॉब्लम है और ये फॉल्ट वाला लाइट भी दिखा रहा है। यहाँ पर देख सकते हो ये पावर का लाइट और ये फॉल्ट वाला लाइट। यहाँ पर ब्लूटूथ मोड पर है। चलो मैं ब्लूटूथ कनेक्ट कर आपको एक बार चेक कर दिखाता हूँ। ये गाइस हमने ब्लूटूथ कनेक्ट कर दिया है और ऐड चल रहा है उसमें। ये वॉल्यूम, मास्टर वॉल्यूम को हमने मीडियम पे ही रखा है क्योंकि हमारे स्पीकर जो हमने लगाए वो छोटे छोटे स्पीकर है। यहाँ पर देख सकते हो कनेक्ट करके रखे हैं। ये फैन कंप्लीट घूम रहा है पर साउंड नहीं आ रहा है गाइस इसमें। ये पावर भी आ रहा है कंप्लीट। चलो गाइस खोल कर चेक करते हैं कैमरा कहीं पर सेटअप करके। ये गाइस हमने खोल लिए ये सारे स्क्रू। ये स्क्रू आप देख सकते हो। अब गाइस ये ढक्कन को यहाँ पर से पीछे से उठाकर खींचेंगे तो निकल जाएगा इस तरह से। और गाइस ये देख सकते हो आहूजा के एम्पलीफायर का व्यू 500 वोल्ट का। ये पूरा अंदर सिस्टम लगा हुआ है। फैन बैन बीच में लगा हुआ है। एक तरफ ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, मेन ट्रांसफार्मर। एक तरफ साउंड का कॉइल लगा हुआ है। बीच में जोन लगा हुआ है ये, जिसमें सारी आईसियाँ लगी हुई है जो 5200 वगैरह आती है वो। और ये देख सकते हो गाइस यहाँ से एक वायर छूट गया है। ये देख सकते हो। ये गाइस ना तो कोई हीट होने की वजह से छूटा है, ना तो कोई प्रॉब्लम की वजह से छूटा है। ये पहले किसी ने रिपेयर किया होगा तब ठीक से लगाया नहीं है। यहाँ पर देख सकते हो। चलो गाइस वो वायर लगाते हैं। डायरेक्ट हम सीरीज में कनेक्ट करके वायर लगाएंगे। सीरीज में लगाने से पहले हमने यहाँ पर जो स्पीकर लगाए हुए वो हम निकाल लेंगे, क्योंकि अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होगा तो ये हमारा छोटा सा बॉक्स है वो जल जाएगा। चलो सीरीज में हम कनेक्ट करते हैं। ये हमने सीरीज में यहाँ पर कनेक्ट किया और आप देख सकते हो पावर आ गया है। अब चलो वायर को टच करते हैं। ये यहाँ पर वायर को टच करते ही आप देख सकते हो जो फॉल्ट वाला लाइट ऊपर वाला था वो चला गया है। ये जो ऊपर वाला लाइट था वो चला गया है। और ये देख सकते हो गाइस फिर से जल गया है वो फॉल्ट वाला लाइट। ये गाइस ये वायर जो छूट गया है उसकी वजह से शायद प्रॉब्लम है, ऐसा लग रहा है। चलो मैं वायर को पहले अच्छे से कनेक्ट कर देता हूँ। ये वीडियो को गाइस मैंने बीच में ही रोक दिया था पहले, क्योंकि वो जो ये वीडियो हम दुकान पे ही बनाते हैं। अगर कोई बीच बीच में कोई कस्टमर या ग्राहक आ जाता है तो हमें उसे भी हैंडल करना पड़ता है। वीडियो को एक बार एक साइड में रख करके यहाँ पर हम अच्छे से कनेक्ट कर देंगे ताकि बीच कोई दूसरी बार यहाँ पर से निकलने का कोई प्रॉब्लम ना बने। थोड़ा ज़्यादा कलाई लगा देंगे। चलो फटाफट से वायर को कनेक्ट कर देते हैं और बाद में इसे चेक कर दिखाते हैं इसे। ये साउंड वाला सप्लाई है। जो साउंड सिस्टम को जो भी करंट मिलेगा वो वहाँ से मिलेगा गाइस। ये गाइस यहाँ पर देख सकते हो हमने यहाँ पर इस तरह से कनेक्शन कर दिए हैं। अब चलो फिर से कनेक्ट करते हैं और चेक करते हैं। ये देख सकते हो फॉल्ट वाला लाइट बिल्कुल चला गया है।
ये हमारा फ़ोन पड़ा, म्यूजिक ऑन करते हैं। ये ब्लूटूथ तो हमने पहले कनेक्ट किया था, इसलिए पहले से ही कनेक्ट है इसमें। और यहाँ पर देख सकते हो गाइस, ये लाइट ही कंप्लीट जलने लगी है लेवल की। और यहाँ पर ये आउटपुट ट्रांसफार्मर में से कंप्लीट साउंड आने लगा है, ये देख सकते हो। आपको सुनाई दे रहा होगा धीरे धीरे से। चलो गाइस, अब वॉल्यूम को एकदम 0 पे रख देते हो। और ये जो हमारे छोटे जो ये 10-10 इंच के स्पीकर के बॉक्स पड़ा है, उसे कनेक्ट करते हैं। यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। ये हमने यहाँ पर कनेक्शन कर दिया। अब थोड़ा थोड़ा वॉल्यूम खोल देते हैं। ये देख सकते हो कि साउंड आने लगा है। ज़्यादा साउंड नहीं खोलेंगे क्योंकि हमारे ये स्पीकर है वो लोड नहीं ले पाएंगे। इसमें ट्यूटर है वो जल जाएंगे। और ये देख सकते हो जो सीरीज में है वो भी सीरीज भी लोड ले रहा है। चलो अब सीरीज से निकाल करके डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं, पर उससे पहले एक 12 इंच का स्पीकर लगा देते हैं, थोड़ा हेवी एक्स्ट्रा एक लगा देते हैं स्पीकर। यहाँ पर पावर नहीं आया है गाइस, ये होल्डर प्लग थोड़ा हिल रहा है। ये फिर से हिल गया। ये हमने यहाँ पर 12 इंच का एक स्पीकर लगा दिया, आप देख सकते हो। और ये हमारा बॉक्स तो लगा हुआ ही है ही पहले से। अब चलो फिर से कनेक्ट करते हैं। ये प्लग में भी ये जो प्लग है वो शायद थोड़ा ख़राब है, वो भी हम बाद में बदल देंगे। ये देख सकते हो गाइस, हमारा स्पीकर कंप्लीट बजने लगा है, पूरा स्पीकर हिल रहा है। चलो और थोड़ा ज़्यादा साउंड खोलते हैं, क्या होता है। ये बेस का वॉल्यूम है, एक ट्रेबल। एक्चुअल में गाइस जो ज़्यादा साउंड खोलने पर हमारा जो बॉक्स पड़ा है उसके फीचर बचेंगे नहीं, निकल जाएंगे। ये एम्पलीफायर तो गाइस चलो कंप्लीट हो गया है, आप देख सकते हो ये पूरा इसका व्यू। और हम इसमें हेवी स्पीकर भी लगाकर आपको आगे चेक कर दिखाने वाला है। पर उससे पहले कैसे फीड कर देते हैं हम। ये गाइस हमने अभी ये जो एम्पलीफायर रिपेयर करके उतारा, आहूजा का 500 वोल्ट एम्पलीफायर, उसी के साथ ये 2 स्पीकर भी आए हैं। ये देख सकते हो गाइस पूरा कचरा भरा हुआ पड़ा है, वायर सारे टूट गए हैं।
और ये तो पूरा जाम हो गया है। ये दोनों स्पीकर भी गाइस बनाने पड़ेंगे। कॉइल भी थोड़ा ऊपर से हीट हो गया है, ये देख सकते हो। इस तरह के गाइस स्पीकर बनाने के ऑलरेडी मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो है, आप जाकर देख सकते हो। चलो मैं फटाफट से ये स्पीकर बना लेता हूँ और बाद में आपको टेस्टिंग कर कर दिखाता हूँ। ये दोनों स्पीकर, इस तरह के 4 स्पीकर वो जो कस्टमर है वो चलाता है, ये एम्पलीफायर आराम से चल जाते हैं गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है और बहुत मस्त बजते हैं। चलो फटाफट से मैं इसे बना लेता हूँ और बाद में आपको चेक कर कर दिखाता हूँ। ये 200 वोल्ट के स्पीकर है, ये देख सकते हो 155 मैग्नेट में। ये गाइस हमने दोनों स्पीकर बना दिए हैं, आप देख सकते हो कंप्लीट हो गए हैं। ये जो फोम रिंग जो था वही पुराना लगा दिया है जो था ये स्पीकर में। एक में कंप्लीट था, एक में थोड़ा चूहों का कटा हुआ था, पर वो भी चल जाए उस तरह का था, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देख सकते हो दोनों स्पीकर और ये एम्पलीफायर। चलो गाइस कनेक्शन करता हूँ और मैं आपको टेस्ट कर कर दिखाता हूँ कैसा साउंड आ रहा है इसका। और ये जो इसका सॉकेट था वो वहाँ पर एक दिन से पड़ा था, ये दूसरा दिन है गाइस, इसलिए पैर में आने की वजह से मैं दिखाता हूँ आपको। ये पैर में आने की वजह से टूट गया है, वैसे भी था ख़राब, पर अब हमें नया लगा कर देना पड़ेगा। पर भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है गाइस, हम नया लगा देंगे। ये स्पीकर के लिए पहले से ही कनेक्शन निकाले हुए हैं। चलो मैं कनेक्शन करता हूँ और आपको चेक कर कर दिखाता हूँ। ये हम वहाँ पर इस तरह से कनेक्शन कर देंगे, प्लस दोनों स्पीकर के प्लस साथ में कर कर ये 4 ओम में कनेक्ट कर देंगे हम, और ग्राउंड ये जो है कनेक्ट कर कर कॉमन में कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर 2 ओम 4 ओम और 8 ओम है। ये आखिरी वाला जो कनेक्शन है वो बंद है, सॉकेट जो ये पहले बदला हुआ है गाइस, 5 कनेक्शन वाला लगाया है और आता है इसमें 4 कनेक्शन वाला। और ये प्लग हमारा टूट गया था, इसलिए हम ये यहाँ पर एक इस तरह से जुगाड़ कर चेक करने के लिए लगा देंगे। ये देख सकते हो पावर आ गया, फैन भी चलने लगा है, ये देख सकते हो गाइस। अब चलो मैं फ़ोन के साथ कनेक्ट करता हूँ और आपको चेक कर कर दिखाता हूँ। ये हमने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर दिया है, आप देख सकते हो। अब चलो मैं आपको साउंड टेस्टिंग दिखाता हूँ। ये गाइस आप देख सकते हो हमने एम्पलीफायर रिपेयर किया, वो भी कंप्लीट बजने लगा है। और ये 2 स्पीकर हमने 200 वोल्ट के बनाए, वो भी कंप्लीट बज रहे हैं।
और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले गाइस। चलो गाइस, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।